आप देख रहे हैं आपका बाजार करीब करीब 350-350 की गिरावट देखी जा रही है। सेंसेक्स में निफ्टी भी करीब 1.5-2% नीचे कामकाज करते हुए 125 की गिरावट यहां पर भी देखने को मिल रही है। 8170 का स्तर है। चलिए इसके अलावा कुछ नंबर से बातचीत कर लेते हैं। नंबर आए हैं जयश्री टी के और उससे बातचीत करने के लिए हमारे मिस्टर डीपी महेश्वरी हैं, एमडी एंड सीईओ जयश्री टी के। सर नमस्कार, स्वागत है कार्यक्रम में। सबसे पहले तो नंबर्स की अगर बात करें तो मुनाफे फ्रंट पर भी सिक्वेंशियली एक अच्छा नंबर देखने को मिले, लेकिन वाई वाई बेसिस पे थोड़ा प्रेशर जरूर रहा है। क्या प्रोमिनेंट रीजन रहे इस तिमाही जो नंबर्स हैं इसके? जो क्वार्टर का रिजल्ट है ना जी, उसमें देयर वाज अ टिपिकल फिनोमेना कि जी हाई प्राइस टी इन द लास्ट थ्री मंथ्स दैट इज जुलाई टू सेप्टेम्बर, हाई प्राइस टी वॉज सेलिंग एटलीस्ट 30-40 रुपीज लोअर ईयर ऑन ईयर फॉर द थ्री मंथ्स। सो but then my company has got gardens in other areas also where prices were all right, so overall we lost around 6 rupees a kilo ending September. That is why the result for the month of September, instead of 38 crores in, if you see in segment, the profit is 28 crore only. So uska thoda impact aaya, but if you see today last year to 42 lakh ka profit tha, against that we have made 26 crore and in the third quarter we expect, now that prices have started picking up for high quality tea also, we expect result to be much better. Right. So just like you said, Mr. Maheshwari, that the prices have started to pick up. Agar next quarter ya fir next to next quarter, the second half of FY17 ki baat kare, kis tarike ki yahan par growth aapko dikh rahi hai pricing terms mein aur uska reflection kya hoga top line aur bottom line par? मैम देखिए, दो चीज है। एक तो एज फार एज माई कंपनी इज कंसर्न, आवर क्रॉप इज हायर देन लास्ट ईयर, तो उसका इम्पैक्ट आएगा हमारे पे, विच विल बी अ गुड इम्पैक्ट। प्राइसेज में आई होप कि बाई ईयर एंड हम लोग लास्ट ईयर के बराबर चले जाएंगे। सो माई प्रॉफिट इफ एनीथिंग शुड बी स्लाइटली बेटर और सेम एज लास्ट ईयर, वेर एज इंडस्ट्री इन जनरल विल सफर ए लिटल, क्योंकि कॉस्ट देखिए इट इज अ फिक्स्ड कॉस्ट इंडस्ट्री, कॉस्ट हैज गोन अप and it will continue to go up, prices have to pick up. So now what is happening, bottom of the market, जो lower quality चाय है उसके prices तो काफी high है, 20 रुपया 25 रुपया high है, but the high quality tea where my company comes in that bracket, उसमें prices down थे, now it has started picking up and I hope by year end they will match the last year's prices. Okay. सर केमिकल और फर्टिलाइजर बिजनेस सीक्वेंशियली और वाई दोनों ही ग्राउंड्स पे अच्छा करके गया है, जिस तरह की ग्रोथ ट्रेजेक्टरी ने पिकअप किया है, आपको लगता है अगले क्वार्टर की Q3 ऑनवर्ड्स हम देख पाएंगे इसे कंटिन्यू होते हुए? सर केमिकल फर्टिलाइजर कंपनी का बहुत छोटा सा बिजनेस है, करीबन 2.5 करोड़ रुपया एम्प्लॉयड इन दैट। आई एक्सपेक्ट दिस ईयर, आई एक्सपेक्ट लास्ट ईयर देयर वाज लॉस, दिस ईयर आई एक्सपेक्ट ए प्रॉफिट ऑफ अराउंड 3-4 करोड़ रुपीज इन दैट बिजनेस, तो दैट शुड बी ओके। And main, as you know, sugar we have already demerged. Yeah. It has gone into separate company. Uska profit will come. This year sugar is doing quite well. Last year we lost money in sugar, and this year we'll be making around 20 crores in sugar. And other businesses are doing all right. So as a whole, the company should be doing quite well during this year. Right, Mr. Maheshwari, अभी आपने demerger की बात करी sugar business की, तो क्या company के अब आगे जाते हो, इसको hive off करने के भी plans हैं या फिर कुछ बातचीत चल रही है कुछ buyers के साथ आपकी? देखिए मैम, hive off करने का plan definitely positive plan है, but as you know sugar industry ठीक नहीं कर रही थी। Right. This is the first year when sugar industry will make money, and next year also we hope it will be okay. So I hope some suitor will come, and at the moment if you ask me, there is nobody on the plate. We don't have anybody where you can talk, but I expect that during this year or during middle of next year, we will be in a position to find a shooter and we will definitely come out of sugar business. That is the idea. जी सर, आपसे आखिरी सवाल होगा कि क्योंकि चाय कीमतें यूजुअली सर्दियां जब आती हैं तो उनमें कुछ बढ़त की उम्मीद लगाई जाती है, आपने कहा कि साल के एंड तक मैच भी हो जाएंगे टी प्राइसेस जो हैं, लेकिन गोइंग फॉरवर्ड अगर टी प्राइसेस में अपटिक्स आता है तो यह कंपनी रिवाइज करेगी इन प्राइसेस को? किस चीज में साहब? किस चाय की कीमतों में? चाय की कीमतों में सर? चाय की कीमतों में सर वृद्धि होनी चाहिए, बिकॉज देखिए इस साल अगेंस्ट लास्ट ईयर चाय की कीमतों में वृद्धि हुई नहीं है, और प्रोडक्शन जो है, आई कैन टेल यू सितंबर एंडिंग प्रोडक्शन इज अहेड ऑफ लास्ट ईयर बाय ऑलमोस्ट 24 मिलियन किलोग्राम, पर अक्टूबर में दिस होल क्वांटिटी विल गेट वाइप्ड ऑफ। सो ईयर एंड पे आप समझ सकते हैं कि प्रोडक्शन विल बी सेम और मे बी 5 मिलियन लेस, एंड हर साल में 35 मिलियन के नई डिमांड जुड़ती है। So obviously, and exports are almost same. So I expect prices will be good, and next year starting will be very good.
ये पक्का आप समझ लीजिए कि स्टार्टिंग विल बी अप बाय एटलीस्ट 10-15 रुपीज अ किलो ईयर ऑन ईयर. ओके चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया सर अपना समय में देने के लिए, हमसे बातचीत करने के लिए और नंबर्स पे साथ साथ आउटलुक को लेकर बातचीत करने का. चाय कीमतों में 10-15 रुपए तक का इजाफा हो सकता है अगले साल की शुरुआत तक, ऐसा कंपनी के मैनेजमेंट का भी कहना है. करीब 4.25 रुपए नीचे जयश्री टी का शेयर कामकाज कर रहा, 4.5% की गिरावट देखने को मिली.